We'll do the questions first, yeah? We'll take the questions. फिर सोलो भी करेंगे हम लोग बाद में. John sir. Yeah, come. So, John sir, on the left, on your left, here. Let him take the question. So, this is Simran Singh here from Book My Show. First of all, congratulations for the... Just a sec, Simran, I'm so sorry. Yeah. We good? Ji. Sure, please. So, first of all, congratulations to you and the team. It's an action-packed trailer. So, looking after the action, can we say that you are India's official answer to Captain America? Hey, ladies and gentlemen. Kaha yaar, banta hai. Matlab, itni seatiyan abhi bajayi hai humne. So, the credit goes to this gentleman over here. And unke saath two gentlemen and of course their teams, they believed in this aur us belief ke liye zordar taaliyan for Mr. Bhushan Kumar and Mr. Nikhil Advani, ladies and gentlemen. And now introducing this gorgeous light. Badhao, light bada do bhai. Thank you so much. We good? Yeah. Aye aye, kya baat. And now introducing this gorgeous lady, ladies and gentlemen, जिनकी खूबसूरती की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है. एंड शी इज लाइक, एक और डायलॉग में चिपका सकती हूं यहां पे. गिव इट अप फॉर आयशा शर्मा, वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर एक्ट्रेसेस इन मराठी सिनेमा. अभी राजी में भी उनके जलवे हमने देखे हैं. एंड मैं कह रहा था ये यहां पे आई हैं, वो होस्ट भी बड़ा अच्छा कर लेती हैं, बहुत कमाल की हैं. गिव इट अप फॉर अमृता खानविलकर, लेडीज एंड जेंटलमैन. एक्टिंग की बात करें तो आई थिंक ए टू जी इनके अंदर बसा हुआ है. He's one of the bestest actors of the industry. Give it up for Mr. Manoj Bajpayee. Come on, yaar, taaliyan bajti hai yaar. And now, you know, riding high on the success of his last release, jiska humne yahan pe launch kiya tha, and bahut hi kam samay pe logon ke dilon pe itni badi chhap chhod gaya. Word of mouth is the word. जब ऐसे एक्टर्स काम करते हैं और दिल से काम करते हैं. गिव इट अप फॉर हमारे अपने जॉन अब्राहम, वन ऑफ द मोस्ट चिल्ड आउट एक्टर्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, वन ऑफ द मोस्ट हार्ड वर्किंग पीपल इन द इंडस्ट्री. All the jappies and puppies. So yeah, we'll start with the producers. Bhushan sir, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, सत्यमेव जयते, you know, ऐसा अपनी लाइफ में ये फिलॉसफी कितना अपनाते हैं, बिकॉज सच्चे मन से काम करते हैं और रिजल्ट की परवाह नहीं करते कुछ ऐसा. See, actually, whenever you are working, आपको सच्चे मन से ही काम करना चाहिए, तभी you will get the achievement which you are looking for. तो और ये टाइटल भी उसी चीज को मतलब बयान करता है कि It's a very true film. मतलब सत्यमेव जयते जिस तरीके से इसमें टाइटल, जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी थी तो दे हैड टाइटल इन माइंड, कुछ ऑप्शंस थे, लेकिन ये टाइटल वॉज वेन दे टोल्ड मी, तो मैंने कहा ये टाइटल इज एप्ट फॉर दिस फिल्म एंड देन वी गॉट दिस टाइटल. थैंक्स टू मिस्टर आमिर खान प्रोडक्शन फॉर गिविंग अस दिस टाइटल. सो इट्स बहुत मायने रखता है एक्चुअली ये टाइटल. निखिल सर, दिस वन्स फॉर यू, यू नो, कोलैबोरेटिंग पार्टनरिंग विद टी सीरीज वन मोर टाइम, और इतनी सारी स्पेकुलेशन पहले से है, क्यूरियोसिटी है कि ये एक बार वापस से धमाका करेगी. व्हाट डू यू हैव टू से ऑन दिस पार्टनरशिप? हेलो, या नो, आई जस्ट वांट टू से दैट आई मीन आई एम वेरी फॉर्चुनेट. आई हैव नोन भूषण जी एंड हिज फैमिली फॉर द लास्ट 2005-2006 व्हेन वी स्टार्टेड वर्किंग ऑन सलामेश टुगेदर. एंड दिस इज अ टफ फिल्म टू मेक प्राइमरीली बिकॉज it's Milap is there, I am there, and if for us to get the film off going was a little difficult, but I made one phone call to Mr. Bhushan Kumar and I told him, sir, ye picture banani hai, and he said, okay, let's start. You know, so I owe Bhushan ji a lot. I owe Bhushan ji a lot for supporting ME Entertainment, for being the kind of person that he is. Everything, I mean, the way when he decided that the music of this film needs to be this, the kind of music that you have seen in the film Dilbar. There we have a great song by Rochak called Paniosa. We have another superb song by called Tajdar Haram. I mean, he's done things which I didn't even know. Atif Asanga song, I didn't know Atif Asanga song till Bhushan ji sent me the track, and he said Atif ne gana ga liya. I said, when did he sing? He said, maine karwa liya. You know, so even when Milap made us hear the script, John, myself, Manoj, all of us, it was right, it was an out and out drama, and Bhushan ji called me and said, "Yar, isme action dalna hi chahiye." And he just
I'm not going to tell everybody, but increase the budget. And sir, action dal ho. Isme action dal do. So I'm very, very glad that. He's. And the result is for us to see, and humne bahut pasand kiya. Taliyan ho jaye yaar, come on, one more time. Satyameva Jayate, coming to the director, the captain of the ship. Sir, writing ki agar baat karein, jo dialogues aise dhansu wale lik dete ho, maine yahi baat kari hai logon se, kare yaar, iski personality se bade hatke hote hain kai baar. So how do you manage all that, yeah? All that, ये punches आ रहे हैं और असली literal punches आ रहे हैं। We ask him this question every day. आज तक मेरे पास बाजी जीतने सिर्फ डायलॉग बाजी थी ये इस बार निखिल भूषण सर जॉन मनोज सर आयशा मोनिशा मैम मधु मैम एम ए ने मुझे मौका दिया कि डायलॉग बाजी के साथ थोड़ी एक्शन बाजी भी कर लूँ इस फिल्म में और आई वॉन्ट टू थैंक अ फ्यू पीपल मैं हमेशा कहता हूँ जॉन और मनोज सर ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी चैरिटी फिलैंथ्रोपी कर ली है ये पिक्चर के लिए आप बोल के उन्होंने मुझे मौका दिया मेरी स्क्रिप्ट को मौका दिया मेरी फिल्म में एक्टिंग करने के लिए राजी हुए राजी से थैंक यू अमृता ऑल्सो एंड आयशा एंड भूषण सर एंड एंटायर टी सीरीज फॉर सपोर्टिंग बट Nikhil Advani, Monisha Advani, Madhu Bhojwani and the team of MA, they are my family. The first person who heard this script ever was Monisha Advani. And Monisha Advani, without even asking her brother, said, main ye picture produce kar rahi hu. Nikhil is abhi tak aise khada hai ki behan ka pyar matlab mehanga na pad jaye. Lekin Satyameva Jayate is because and also few people like Meenakshi, who is John's manager, Sayukta, चावला जो नीरजा और परमानु की सुपर हिट राइटर है उन्होंने बहुत साथ दिया आई एम रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम शेयरिंग द ब्लेम विद यू संयुक्ता बाय द वे संयुक्ता आफ्टर इज्जत की रोटी दिस इज ईमानदारी का पराठा ऑलराइट दिस वन्स फॉर द एक्ट्रेसेस ओवर हियर द गॉर्जियस लेडीज यू नो ऐसे स्टॉलवर्ड्स के साथ और ऐसे सुपर डुपर हिट स्टार्स के साथ जब अपनी जगह बनाना होता है सो हाउ डिफिकल्ट इज दैट अमृता एंड आयशा ये साल मेरे लिए काफ़ी पेट्रियोटिक रहा है राजी उसके बाद सत्यमेव जयते और मैं बस यही कहना चाहूँगी कि इन सभी लोगों के साथ काम करके बहुत मज़ा तो आया लेकिन इट बिकम्स अ लाइफ एक्सपीरियंस लर्निंग एंड अनलर्निंग अ लॉट ऑफ थिंग्स सो फॉर मी इट वॉज अ जॉय राइड और जैसे कि मिलाप के बारे में मैं कहूँगी वैसे आपको काफ़ी सारे पंचेस दिख रहे हैं लेकिन ही इज़ द मोस्ट स्वीटेस्ट हगेबल गाय दैट यू कैन एवर मीट आई थिंक कि कहें अचानक से उठे और तुझे नेवर नेवर नहीं होता आयशा योर व्यूज ऑन द सेम आई वुड लाइक टू से दैट इफ यू हैव एक्टर्स लाइक मनोज सर एंड जॉन दे मेक योर जॉब सो इजी लाइक नॉट फॉर वन डे डिड आई फील जॉन इज प्रोबब्ली द इजीएस्ट एक्टर यू कैन वर्क विद सेम विद मनोज सर नॉट फॉर वन डे आई डोंट हैव दैट मेनी सीन्स विद मनोज सर नॉट फॉर वन डे वाज आई मेड टू फील दैट इट्स माय फर्स्ट फिल्म और यू आर अ न्यूकमर व्हाट आर यू डूइंग हियर एंड सेम विद मिलाप आई थिंक ऑल थ्री ऑफ देम एंड लाइक आई से आई थिंक द राइट टीम फाइंड्स यू यू कांट प्लान इट एंड do all of that, so I think I was really lucky to have the best team. Wow. My actors were the nicest that they can be to someone who was like, with John, I would always be like, John, where am I supposed to look? Aisha, there. Okay, great. Done, sorted. And it was just a breeze. So I had a great time making the film, and so I think then it becomes easy. You're not worried about whether you're going to leave a mark or not. And congratulations on this great debut, yeah? We just saw you on the big screen. All right, Manoj sir and John, aap dono ke liye ek hi sawal hai. You guys go a long way, yeah? Aisa saath mein badi saari filmein kari hain. So what do you have to say? Ye chemistry tab se leke ab tak kitna change hui ya kitna kya? Thoda sa controversial sa kuch do. I'll just say one thing. That, you know, when you're sharing the screen with Manoj Bajpayee, he's an institution. In acting, he's really... And his niceness is his humility. He's very easy, but I think he's, if not, then one of the greatest actors we have in Hindi cinema. And I think he's absolutely fantastic. And just sharing screen time with him is very, very special. So for people like me, it's like watching a film when you're watching Manoj Bajpayee. That's a huge compliment, I would say. But you deserve every bit of it, Manoj sir. What do you have to say on your experience on this movie? अच्छा मैं हिंदी बोलूँगा नहीं तो काफ़ी लोग ट्रोल करेंगे कि बिहार का हो के हिंदी में बात नहीं करता है बहुत ज़्यादा होता है मेरे साथ में ये नहीं साहब पहली बात तो ये कि जॉन से शुरुआत करें तो जॉन के साथ आपने जाहिर सी बात है बड़ी सही बात की कि इसके पहले भी हम काम कर चुके हैं और वो अनुभव बहुत ही बढ़िया रहा था जॉन अब्राहम के साथ में
जो सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगती है कि एक लाइन है, सफलता अंत नहीं होता है और असफलता अंत नहीं होता है। तो ये मान करके, ये विचार रख के चलने वाले आदमी हैं, जो कि बड़े कम लोग हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्राइडे टू फ्राइडे लोगों के विचार बदलते रहते हैं, फ्राइडे टू फ्राइडे एटीट्यूड चेंज होते रहते हैं, लेकिन जॉन अब्राहम वही रहता है। ये एक कमाल की बात है जॉन अब्राहम की, एंड दैट इज व्हाई ही हैज कम सो फार, एंड दैट इज व्हाई ही इज अचीव्ड व्हाटएवर ही इज अचीव्ड टिल नाउ। सो आई ऑल्सो, जब इस पूरी दुनिया में जहाँ पे नेपोटिज्म की बात हम लोग करते हैं, वहाँ एक आदमी है जो बाहर से बाहर बैठ करके पूरे अपना काम करता जा रहा है और लगातार सफल फिल्मों का हिस्सा होता जा रहा है। बट थैंक यू वेरी मच जॉन, मुझे हमेशा लगता है कि नाइसिटी और हार्डवर्क जो है कभी भी खाली नहीं जाती, इसका जीता जागता उदाहरण जॉन अब्राहम है। क्या बात है। और आयशा, वेलकम टू द वुड्स, ये डेब्यू कर रही हैं, इनकी शुरुआत है, तो आप जितने भी पत्रकार बंधु हैं, अगर आपकी तरफ से ताली होगी तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि बड़ी डिफिकल्ट दुनिया है, आपको भी पता है। भूषण जी, आपको मैं बहुत बाद में जाना, लेकिन आपके पिताजी से आशीर्वाद हमें मिला है और मिलता रहा है, पहले जब थे वो, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, और तब से जो है आप लोगों के साथ में संबंध रहा, आपके साथ में उतना नहीं रहा जितना कि किशन जी के साथ रहा आपके पिताजी के जाने के बाद, और इसके आप इस फिल्म में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका विश्वास, आपका सहयोग हमें मिला। निखिल को मैं 23 साल से जानता हूँ, 23 साल पहले ये सुधीर मिश्रा जी का असिस्टेंट हुआ करता था, तब से मैं काम मांग रहा था और अब 23 साल के बाद जाके काम दिया इसने मुझे। सो थैंक यू निखिल, थैंक यू वेरी मच, यू आर नॉट ओनली अ ग्रेट प्रोफेशनल बट ऑल्सो अ ग्रेट फ्रेंड, एंड आई ऑलवेज चेरिश द मेमरीज of those struggling days. Amruta Khanvilkar, अभी ये इनसे बड़ा अभी एसोसिएशन हुआ, इनके हस्बैंड जो हैं हमारे को प्रोड्यूसर हैं, मेरी अगली जो फिल्म आ रही है गली गुलियाँ, तो उस उनके द्वारा उसके उनके जरिए जो है इनसे जान पहचान हुई। आई जस्ट सो हैपन दैट यू नो शी इज़ प्लेइंग माई वाइफ इन दिस फिल्म, जाहिर सी बात है कि इनके हस्बैंड बहुत खुश नहीं है इस बात को, बट इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और जानी मानी अदाकारा हैं मराठी फिल्मों की। अब मिलाप जवेरी के बारे में सिर्फ इतना कहूँगा, शूटआउट एट बलाला में इन्होंने मेरे लिए डायलॉग्स लिखे थे बड़े अच्छे अच्छे, और जब भी मैं जाता हूँ बाहर में तो कुछ एक डायलॉग्स मुझे जो है कॉलेजेस वगैरह जाता हूँ तो मैं अपनी पर्ची रखता हूँ हमेशा, क्योंकि मुझे अपने डायलॉग्स याद नहीं रहते, तो राजनीति के डायलॉग्स रखता हूँ, गैंग्स ऑफ वासेपुर का डायलॉग रखता हूँ, सत्या के रखता हूँ, उसमें शूटआउट एट बलाला का डायलॉग तो ज़रूरी रखना पड़ता है मुझे, क्योंकि इनके डायलॉग की वजह से जो है मुझे कितनी बार जो है मेरी मतलब बदनामी हुई है कि मुझे डायलॉग याद नहीं है। वो डायलॉग था क्या, क्या डायलॉग था, मैं जॉन को ही बोलता हूँ, बादशाह की गली में आके उसका पता नहीं पूछते, गुलामों के झुके हुए सर खुद ब खुद रास्ता बता देते हैं। मैंने इनको कहा था कि यार भैया तुम क्या मतलब श्योर हो कि तुम मुझे चाहते हो, क्योंकि यार मैं इस तरह की फिल्मों के लिए जाना नहीं चाहता हूँ। इन्होंने कहा कि नहीं भैया मुझे आप ही चाहिए, आपने शूट आउट में डाला में जिस तरह से बोला था मुझे आप ही चाहिए, बट थैंक यू मिला, थैंक यू वेरी मच, यू नो इन द स्पेस ऑफ मेन स्ट्रीम सिनेमा व्हेन आई गेट दिस काइंड ऑफ फिल्म्स फ्रॉम मिलाप एंड निखिल, आई फील दैट आई नो आई एम नीडेड इन दिस इंडस्ट्री, नहीं तो आई एम ऑलवेज वर्किंग ऑन द फ्रिंज, यू नो आई एम नॉट पार्ट ऑफ द सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम सिनेमा, बट वेन एवर दीज काइंड ऑफ ऑफर कम आई ऑलवेज फील वेलकम, आई फील दैट यू नो समवेयर दे आर ट्राइंग टू मेक मी पार्ट ऑफ इट, सो थैंक यू वेरी मच बोथ ऑफ यू, एंड जॉन अब्राहम इट वॉज अगेन ग्रेट वर्किंग विद यू, लॉट्स ऑफ लाफ्टर, लॉट्स ऑफ लव, एंड थैंक यू ऑल जो आप सब लोग यहाँ पे आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इस तरह के इवेंट हमेशा होते रहते हैं, हर दिन होते रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद जब इतनी बड़ी गैदरिंग आप सामने देखते हो तो सर आपके सामने हमेशा झुक जाता है। थैंक यू, थैंक यू मनोज सर, थैंक यू सो मच फॉर दैट, एंड यस वी विल टेक योर क्वेश्चंस, बट बिफोर दैट एक क्विक फोटो अप हो जाए, और उसके लिए आई लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज टू वेरी इंपॉर्टेंट पीपल, फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेसिडेंट मार्केटिंग मीडिया एंड पब्लिशिंग मिस्टर विनोद भानुशाली फ्रॉम टी सीरीज लेडीज एंड जेंटलमैन, एंड सीनियर वीपी फिल्म्स मिस्टर शिव चनाना, उनके लिए भी जोरदार तालियां हो जाए, कम ऑन मेक सम नॉइस फॉर देम यार, दे आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, एंड नाउ या वी विल हैव अ क्विक फोटो अप और उसके बाद वी विल मेंशन एंड वी विल लाइक टू कॉल, यस ऑफ कोर्स, मधु मनीष, मनीषा
Come on, yeah, puri team yahan pe ek baar zordar taaliyan ho jaye. Thank you. Especially with that scene when you are having that shield, the like, door. Yeah, door. No, I think first of all, just taking you back a bit on the film, I think we've spoken enough about patriotism and corruption and everything. I think this is a unfiltered, hardcore commercial film. We're very clear, we've gone out to make a commercial film, we spoke about it. And this film has everything in it. It's a full plate. You can enjoy everything. And speaking about the Captain America part, that door was very heavy. Okay, Bhushan sir, aapse sawal hai. So, TCS have ventured into many content-driven films and many awards. You have won many awards, including IFA. So, as a producer, do you feel more responsible? What's your take on that? See, obviously, you have to be responsible to your audience and you have to give them good cinema, which they can enjoy because they spend so much money on it. So, we always try to, you know, get the content right and mix it with great music to entertain the audience. And in this film also, we are doing the same. It's a good content, great content with action. Like John just said, it's a full plate, which has music, which has action, which has drama. So we are very, very excited and positive about this film. John, here, this side only. How are you? Achha, meri chhati phool gayi thi jab aapne bola ki mar, mar. Tell me something about that dialogue. It is very good for women, you know. Yeah, I think, see, when you're making a film, at the end of the day, your character has to be काफी relatable होना चाहिए, even with women. और ये I think मिलाप का on the spot dialogue था, वहीं पे उसने वो you want to just tell them John, actually उस action scene, उस scene में John ने मुझे कहा कि scene बहुत अच्छा है, लेकिन एक where he's you know saving this औरत की रक्षा कर रहे कि मुझे कुछ action के अलावा एक emotion चाहिए या एक अच्छी बात चाहिए. तो on the spot अगर John ने मुझे नहीं कहा होता तो मैं कभी ये dialogue जो है कि आज के बाद दुनिया का कोई भी मर दिए ताना नहीं मारेगा कि तूने चूड़ियाँ पहनी है क्या, ये कभी नहीं आता अगर जॉन ने मुझे यू नो इंस्पायर नहीं किया होता. तो इट्स एक्चुअली हिज इमोशन दिस, आई जस्ट मैनेज टू पुट इट इन डायलॉग एंड पुट इट इन द फिल्म. इशिता, योर एक्सपीरियंस ऑन दिस सीन. Yeah, it's fantastic. I think whenever you see someone standing up for women, whether it's a woman on her own or a man for her, I think it always feels great. So I love that scene. It's one of my favorite scenes in the trailer, and that's what I told Milab. It's like, yeah, go for it. I liked it a lot. Hi, Manoj sir, आपके right में आलोक है. Sir, जब आप वर्दी पहनते हैं, तो उस समय क्या महसूस करते हैं और क्या feeling आती है जब वर्दी धारण कर लेते हैं? यार क्या है कि गलत समय में ये सवाल पूछा है. कि अभी जाहिर सी बात है कि जो लोग हमारे इंटरनल सिक्योरिटी को 24 घंटे देख रहे हैं और उनकी वर्दी को पहनना जो है अपने आप में सौभाग्य की और गर्व की बात होती है. लेकिन मेरे लिए ये हिंदुस्तान में बड़ी बात होती है कि आपने उसमें भी पुलिस वाला किया था और इसमें भी पुलिस वाला किया था. वर्दी पहनने वाला जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि वो कहाँ से आता है, उसका वो किस फैमिली से है, उसका संस्कार क्या है, उसकी परवरिश क्या है, उसके वर्दी पहनने के पीछे क्या रीज़न है, उसके पीछे की जर्नी क्या है, ये मेरे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है. उसके बाद फिर वर्दी और उसके उसकी ड्यूटी और उसके एटमोसफेयर, उस पर काम आदमी करता है. लेकिन जब कैरेक्टर आदमी बनाता है तो इन सब पहले व्यक्ति पे ज़्यादा फोकस करता है, वर्दी पे बाद में. जॉन सर, सच बोलना कितना आसान या मुश्किल होता है और कोई वाक्य अगर आप शेयर करना चाहें? सच बोलना बहुत मुश्किल. Yeah, it's the toughest thing in the world. Or jitna bhi hum koshish kare, you know, we always fail at some point or the other. But I think it's also the most important thing. Kyunki jab bhi aap sach bolte ho, then I think a lot of load is taken off your chest. Nikhil sir, 15th August ko teen filmein aa rahi hain. To hum 15 August ko hi aane wale hain ya tino producers aapas mein baat cheet karke kuch ek nishkarsh nikalna chahenge? We are coming on 15th. बाकी मुझे बताने नीट अनाउंस की तो है. राइट सर, हाय मिलाप, हाय यो यो लेफ्ट, हाय. लाइक द अदर डे वी हैड दिस चैट ऑन लाइक गोल्ड इज आल्सो कमिंग ऑन द सेम डे एंड यू टोल्ड मी दैट दिस इज नॉट एग्जैक्टली अ पेट्रियोटिक फिल्म, सो कैन यू थ्रो सम लाइट ऑन दिस सब्जेक्ट? नो, दिस इज अ फिल्म दैट इज, एज जॉन सेड, अ कमर्शियल फिल्म. देयर इज पेट्रियोटिज्म, देयर इज एक्शन, देयर इज ड्रामा, देयर इज म्यूजिक, देयर इज डायलॉग बाजी.
And I wish Gold the best also, and touchwood, may all, how many of our films come on that day, may all the films do well, may all the films do great business and be appreciated by people. John, on your right. Yeah, hi. John, first of all, I want to know that you have a different look. So, this is your look of any film? This is for Raw, Romeo and Walter. दूसरा सवाल ये जॉन कि जिस तरह की आप फिल्में कर रहे हैं बैक टू बैक नो डाउट कि बहुत ही हिट हो रही है लोगों को पसंद भी आ रही है आपने परमाणु की एंड देन उसके बाद अब आप सत्यमेव जयते कर रहे हैं करप्शन मिटेगा इस तरह का मैसेज आप दे रहे हैं लेकिन जो आपके दोस्त हैं अक्षय कुमार जी वो भी इस तरह की फिल्में करते हैं तो आपको लगता है ना कि वो कुछ नाराज हो जाएंगे आपसे इस तरह की फिल्में सेम सेम आप जो है सच में आप ऐसे ही खड़े रहिएगा और जो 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 कहीं नहीं हो रहा है ना वो यहीं पे घटना घटित करके ही चाहिए जो किसी के दिमाग में नहीं हो रहा होगा ना वो सब कुछ बेचारे वो क्यों फंसा रहे हो अच्छा खासा मौसम है अच्छा अवसर है आई थिंक सी अक्षय इज अ फ्रेंड और आई विश हिम द बेस्ट और आई थिंक एज अ प्रोड्यूसर भूषण करेक्ट मी निखिल करेक्ट मी I think two films can release on the same day. There are enough screens for two films to release. Dono bahut hi alag film hai, different genres. They can release on the same day. Bhushan ji, aapse janna chahunga, jaisa ki abhi baat bhi hui ki 50 million subscriber, jaisa ki hamare dost ne bataya ki 500 subscriber ke liye log taras jate hain. Aur aapne apne daddy ke baad jis tarah se continue rakha, balki India mein number one par rakha. To worldwide jahan tak mera knowledge hai, dusre number pe aapki aisi company hai jo ki 50 million subscriber hai. Kya take hota aapka is tarah ke? See, ye ek acha content jo hamari team puri lagi rehti hai acha content banane mein. It depends on that. Aur jis tarike se hamara channel manage hota hai aur usme hum har roz itna content dalte hain. It's hard work of the team along with me jinhone इतनी मेहनत करके इतने हम गाने खुद के भी बनाते हैं अक्रॉस ऑल लैंग्वेजेस इट्स नॉट ओनली हिंदी और बॉलीवुड इट्स नॉन फिल्म पंजाबी एंड तमिल तेलुगु एवरीथिंग वी गो ऑल अक्रॉस एंड इट्स एंड द क्रेडिट गोज टू माय फादर हु हैज गिवन मी सच अ ग्रेट ग्रेट कैटलॉग व्हिच प्लेज द 60% ऑफ द पार्ट हाय जॉन अभिषेक हियर फ्रॉम in.com टुवर्ड्स योर लेफ्ट हाय The trailer looks amazing. Continuing to the previous question, जैसे आप एक particular genre की film कर रहे हैं, उसी तरह अक्षय भी करते जा रहे हैं. So can we say there's an internal, in a healthy competition between you and Akshay, being the sons of India. जिस तरह की आप films कर रहे हैं, अक्षय कर रहे हैं, internal healthy competition है दोनों के बीच में. I think I can speak for myself. I think I choose films depending on what I like in terms of scripts. So I enjoyed making Parmanu because I enjoyed that space a lot. I enjoy watching, you know, commercial films, which is why I am doing this film with Bhushan, Milap, Nikhil, everybody. Uske baad I'm doing Raw, then I'm doing Patla House with Nikhil again, which is again a different space. So it depends on what you really enjoy doing at that point of time. So I think each actor is entitled to choose a certain script at a certain